इस वीडियो को लास्ट तक देखना, आपको रोना आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग एक दादा को देख पा रहे होंगे और दादा के पैर में यानी दोनों पैरों में कीड़े पड़ रहे हैं और दादा इतना दर्द सह रहे होंगे, आप सोच कर देखो। और पता नहीं दादा अपना गुजारा कैसे कर रहे हैं। तो कोई बंदा इनकी हालत देख के तरुण भाई को बताता है कॉल करके। तो सबसे पहले तरुण भाई हमारे दादा को निकालते हैं और एम्बुलेंस से हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। जैसे ही हॉस्पिटल में पहुंचते हैं, दादा को एम्बुलेंस से बाहर निकालते हैं और हॉस्पिटल के अंदर लेके जाते हैं। इसके बाद मैं एक बार फिर से आपको दिखा दूं कि दादा के पैर में कैसे कीड़े पड़े हैं, ठीक है। तो सबसे पहले दादा का इलाज करवा लेते हैं हमारे तरुण भाई, फिर हॉस्पिटल से सीधा अपने वृद्ध आश्रम ले जाते हैं। आगे बढ़ने से पहले तुम्हारे छोटे भाई की एक छोटी सी रिक्वेस्ट है यार, कितना अच्छा काम करते हैं हमारे तरुण भाई, तो एक लाइक तो बनता है। फिर दादा की दाढ़ी और बाल काट कर दादा को नहलाने लगते हैं और फिर दादा को नए कपड़े पहना देते हैं। तो दादा अब वृद्ध आश्रम में ही हमेशा के लिए रहेंगे।